आज मैं देखूंगा कितना मुश्किल है पुलिस हैंडकफ्स को तोड़ना। भाई कैसे निकले इससे? अरे मैं दिखाता हूँ। अरे और टाइट कर दिया इससे तोड़ू क्या? अरे ऐसे नहीं, मेरा हाथ दर्द। भाई देखो हाथ लाल हो गया ये वाला। तो गाइस नेक्स्ट हमारे पास सुपरमैन का आई लेजर है, देखते हैं इससे ये टूटता है कि नहीं। हाथ पे लग गई यार। तो गाइस नेक्स्ट हम लोग थोड़ा खाना खाने आए हैं, क्योंकि अभी तक मुझे पता नहीं चला कि हैंडकफ्स में तोड़ूं कैसे। कैसे तोड़ूं भाई? यू करो हाँ और यू दबाओ। गाइस 4 घंटे हो गए हैं, टूट ही नहीं रहा है। मैं तो इसे भाई आराम से तोड़ दूंगा। भाई मैं तो नहीं मानता। भाई मैं पिछले 4 महीने से ग्रिड्जो का सुपर मिल्क पी रहा हूँ, वो भी मेरा फेवरेट आयरन मैन एडिशन। इसमें है 10 ग्राम प्रोटीन पर सर्विंग, जो मेरे मसल ग्रोथ में सपोर्ट करता है। कैल्शियम और D3 भी है, जो मेरे बोन्स को स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प भी करता है। और लैक्टोफेरेन है, जो मेरी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखता है। तो अब हम लोग आ चुके हैं वेल्डिंग वाले के पास, जो कि मशीन से कोशिश करेगा हैंडकफ तोड़ने की। भाई तोड़ दो यार इसे। फॉलो और सब्सक्राइब।